अजीज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत की है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने अपने बाद ऐसा कोई फितना नहीं छोड़ा जो मर्दों पर औरतों के फितने से ज़्यादा नुकसानदा हो। हज़रत सईद बिन मुसैयब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि शैतान जब भी गुमराह करने से किसी से मायूस हुआ तो उसके पास औरत की जानिब से आया। इसके बाद सईद बिन मुसैयब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मेरी एक आँख की बीनाई ज़ैफुल उम्री की वजह से ख़त्म हो गई है और दूसरी भी ख़त्म होने वाली है, लेकिन मुझे अपने बारे में औरत से ज़्यादा किसी चीज़ का खौफ नहीं। उस वक़्त सईद बिन मुसैयब रहमतुल्लाह अलैह की उम्र 84 साल थी। दोस्तों, मौजूदा दौर में शैतानी कुव्वतों ने इस बात पर बड़ा जोर दिया है कि मर्द व जन के इख्तलात को आम किया जाए। मुझे लगता है कि आपने हमारा बैनर देखा होगा, मेरा जिस्म मेरी मर्जी। इसका मतलब है कि हम लोग होमोसेक्सुअल्स के लिए भी चल रहे हैं और मैं बिल्कुल होमोसेक्सुअल राइट्स को सपोर्ट करती हूँ और जो उसको खुश करता है वो करे। एज ए मुस्लिम आपको लगता है कि आप जो बात कर रही हैं उससे आप सुनने वाले एग्री करेंगे? हमारा काम है आपका पैगाम लोगों तक पहुंचाना, लेकिन होमोसेक्सुअलिटी को भी अगर आप प्रमोट कर रही हैं, अगर आप इसको सपोर्ट कर रही हैं, तो फिर बुराई ज़िंदगी में ज़माने में कभी ख़त्म हो सकती है? मुझे नहीं लगता कि होमोसेक्सुअलिटी एक बुराई है। मुझे लगता है दो मर्दों का प्यार करना बिल्कुल बुरा नहीं है। आपको लगता है बुरा नहीं है? मुझे लगता है ये बिल्कुल ठीक है। आपको लगता है ये जायज़ है? ये बिल्कुल जायज़ है। हम चाहते हैं कि हम अपनी मर्जी कर सकें और जो हमारे दिल में आता है हम कर। मुसलमान औरतों को यहूदो नसारा की औरतों के नक्शे कदम पर चलाने के लिए इब्लीस ने अनगिनत जाल बिछाए हैं। इन जालों को खूबसूरत नारों, इश्तिहारों और दजलो फरेब से ऐसा मुज़य्यन करके दिखाया है कि माओ बहनों को इस जाल की तरफ जाने से रोकने वाले अपने दुश्मन, समाज के दुश्मन, तरक्की व इस्तेहकाम के दुश्मन, आज़ादी व मसावात के दुश्मन, हत्ता कि इस्लाम और दीन के भी दुश्मन नज़र आते हैं। जो भेड़िए इनकी ताक में घात लगाए बैठे हैं वो इनके नज़दीक अमन के पायंबर, हकूक के अलंबरदार बने हुए हैं। शर्मो हया, उफ़तो पाक दामनी गुज़रे वक्तों की अब बात लगती है। अब तो जो इस धोखे वाली दुनिया से जितना नोच ले वही मुअज़्ज़ज़, वही दानिश्वर और वही लीडर बन जाता है। लिहाजा कौम की बेटियां भी इसी मुर्दा लाश के पीछे भाग रही हैं। इस भगदड़ में बाप का उड़ाया हया का दुपट्टा कहाँ गिरा और कितने मर्दों के पैरों तले कुचला गया, कुछ खबर नहीं। बस एक दौड़ है, मर्दों से आगे निकल जाने की दौड़। हालांकि ये नादान नहीं जानती कि ये सिर्फ नारा है जो मर्दों ने औरत ज़ात का इस्तेहसाल करने के लिए ईजाद किया है। हकीकत से इसका कोई ताल्लुक नहीं। उन्होंने औरत ज़ात को इज्जत की ज़िंदगी से निकाल कर सड़कों, फुटपाथों और दफ्तरों में मजदूर बनाकर जलील किया है। ये जाहली तहजीब के बेड़िए हैं जो अपने शिकार को सिर्फ एक ही नज़र से देखते हैं। अमेरिका और यूरोप को ही ले लीजिए, पॉलिसी साज कौन है, फैसले किन के हाथों में हैं, मर्दों के या औरतों के? औरतों से दफ्तरों और सड़कों पर मजदूरी करा के दुनिया की किसी कौम ने तरक्की नहीं की। यहूदियों की चाकरी करके कोई कौम कामयाब नहीं हुई। मुसलमान बहनों को सोचना चाहिए कि कामयाबी वो नहीं जो इब्लीस और इसके लोग दिखा रहे हैं। कामयाबी वो है जिसको अल्लाह और उसके सच्चे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया। इनके लिए यहूदो नसारा की फाहिशा औरतें रोल मॉडल नहीं होनी चाहिए, बल्कि उम्महातुल मोमिनीन ही इस लायक हैं कि औरत ज़ात इनको रोल मॉडल बनाए। इसी में इज़्ज़त है, इसी में कामयाबी, इसी में मर्द की बराबरी है और इसी में मुआशरे की तामीर व तरक्की का राज छुपा हुआ है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जहन्नमियों की दो किस्मों को मैंने नहीं देखा। एक वो लोग जिनके हाथों में गाय की दुम की तरह कोड़े थे, उनसे लोगों को मारते होंगे, और वो औरतें जो कपड़े पहने होंगी लेकिन इसके बावजूद बरहना होंगी, मर्दों को अपनी तरफ माइल करती होंगी और खुद माइल होती होंगी। इनके सर झुकी हुई ऊँटनी के कोहानों की तरह होंगे। ये जन्नत में दाखिल नहीं हो सकेंगी और ना ही जन्नत की खुशबू सूंघ सकेंगी। बेशक जन्नत की खुशबू इतनी दूर की मसाफत से सूंघी जा सकती है।
दोस्तों, ये हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोजज़ात में से है, जिसमें आपने बाद में आने वाले हालात की खबर दी है। इस हदीस में औरतों के फैशन की खबर दी गई है। औरतें ऐसे कपड़े पहनेंगी जिससे सतरपोशी नहीं होगी। इनका बनाव सिंगार, ज़ेबो आराइश सिर्फ इसलिए होगी कि गैर मर्द इनकी जानिब माइल हों। औरतें सर के बालों को ऊपर की जानिब इकट्ठा करके जोड़ा बांधेंगी जो ऊंटनी के कोहान की तरह उठे होंगे। आप ज़्यादा दूर ना जाएं, अपने गली मोहल्लों में मौजूद ब्यूटी पार्लरों को ही देख लीजिए। आजकल नई दुल्हनों को ब्यूटी पार्लर वाले इसी तरह तैयार करते हैं। इनके सर ऊंटनी के कोहान की मानिंद दिखते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, उन्होंने फरमाया, ज़रूर औरत को पकड़ा जाएगा, फिर इसका पेट चाक किया जाएगा, इसके बाद जो कुछ रहम में होगा इसको ले लिया जाएगा, लड़का होने के खौफ से इसको निकाल फेंका जाएगा। आप आज देख सकते हैं बच्चे की पैदाइश के वक़्त ख़वातीन का बड़ा ऑपरेशन करना आलमी अदारा सेहत की खसूसी हदायत का हिस्सा है। All pregnant women might be given the right to choose caesarean section on the NHS. Currently, caesarean sections are generally reserved for women with complications during pregnancy or when natural delivery may be a risk to the health of the mother or baby. So, should all women have the right to choose a C-section over natural birth? With 30% of pregnant women in the United States end up having cesarean sections. It's a number that many say is far too high. This brand new study shows that a C-section will increase the risk for infection, for bleeding, and may lead to problems in future pregnancies. The surgery may also be a problem for your baby as well. Those moms who chose to have a primary or first birth cesarean section, those babies had a higher incidence, absolute risk of asthma. मुल्क भर में फैली एनजीओज़ की ज़िंदगी का मकसद ही ये है कि किसी तरह उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिटा दिया जाए। एनजीओज़ की जानिब से चलाए जाने वाले अस्पतालों के किस्से अजीबो गरीब हैं। बातिल कुव्वतें ये कोशिश कर रही हैं कि मुसलमानों के बच्चे कम से कम पैदा हों। इन कम के बारे में भी इनकी कोशिश ये है कि लड़के पैदा ना हों। इसके लिए ग़िज़ाओं और मशरूबात के अंदर इन्होंने मुख्तलिफ केमिकल्स मिलाए हैं। यूरोप और अमेरिका में कामयाबी से अपने मकासद हासिल करने के बाद यहूदियों का जोर आलम इस्लाम की आबादी को कंट्रोल करने की जानिब है। इसके लिए बेशुमार तरीके इस्तेमाल किए जा रहे हैं। इब्तदाई कोशिशों में ये है कि आवाम को मीडिया के ज़रिए डब्बा बंद ग़िज़ाओं और मशरूबात की तरफ लाया जाए। इनमें पेप्सी, कोका कोला और मिनरल वाटर सरे फहरिस्त है। ग़िज़ाइयत से भरपूर अशिया से लोगों को हटाकर बर्गर, पिज़्ज़ा और दीगर फास्ट फूड आइटम्स का आदी बनाया जाए। इन चीज़ों के इस्तेमाल से पेट तो ज़रूर भरा हुआ महसूस होता है, लेकिन इंसान की कुव्वते तौलीद कमज़ोर होती जाती है। इसका अंदाज़ा आप जहाँ चाहें कर सकते हैं। आप एक फ़ास्ट फूड खाने वाले को देखिए, दूसरी जानिब कुदरती ग़िज़ाओं के इस्तेमाल करने वाले को देखिए। देखने में फ़ास्ट फूड खाने वाला फूला हुआ नज़र आएगा, लेकिन दोनों की अंदरूनी ताकत में कोई मवाजना नहीं होगा। इस इब्तदाई काम के बाद इन आलमी शैतानी अदारों ने मीडिया ही के ज़रिए इस बात की मेहनत की है कि लड़कियों के दिलों में शादी की नफ़रत पैदा की जाए। देर से शादी करना, शादी के झंझट में जल्दी ना फंसना, आज़ाद ज़िंदगी जीना, इन सब बातों का मकसद इसके अलावा कुछ नहीं कि मुसलमानों को फितरत से हटाकर गैर फितरती रास्तों पर डाल दिया जाए। एक बार जब पटरी तब्दील हो गई तो फिर सारा निज़ाम ही उलट जाता है। देर से शादी करने के बहुत सारे नुकसानात हैं जिनको आप मुआशरे की ख़राब सूरत हाल में मुशाहदा कर सकते हैं। नस्लों की तबाही का इससे अगला मरहला ये है कि शादी हो जाए तो पहले से ही शैतानी मीडिया ने लोगों की जहन साजी कर दी है कि ज़्यादा बच्चे होंगे तो रिज़्क कम हो जाएगा, लिहाजा बच्चे दो ही अच्छे के नारे को ऐसा जहनों में बिठा दिया गया है कि तालीम याफ्ता तबका अब इसको कबूल कर चुका है। अगर कोई ना माने तो इसके लिए रॉकफेलर्स ने आलमी अदारे सेहत के ज़रिए मुतअद्दिद इंतज़ामात किए हैं। मुख्तलिफ एनजीओज़ ने डॉक्टर्स को हदायत कर रखी हैं कि बच्चे की पैदाइश बड़े ऑपरेशन से की जाए। चुनांचे आप देख रहे हैं कि किस बेदर्दी से बड़े ऑपरेशन किए जा रहे हैं। आज की वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ इतना था
کہ آپ کو اسلام دشمن سازشوں سے آگاہ کیا جائے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بھی ایسی ہی نالج آپ تک پہنچائی جائے گی جو آپ کے ایمان کو بچانے کے لیے مفید ثابت ہو۔ امید کرتا ہوں کہ یہ چھوٹی سی کوشش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔